एजुकेशन एक ऐसी चीज है जिससे पूरे देश को बदला जा सकता है और ये बात जापान की सरकार बहुत अच्छे से जानती है। जापान में एक गांव है जहां की जनसंख्या काफी कम है, जिस कारण उस गांव के रेलवे स्टेशन को बंद करने का फैसला लिया गया था। लेकिन उस गांव में रहने वाली एक लड़की रोज उसी स्टेशन से स्कूल जाने के लिए ट्रेन पकड़ती थी। अगर ट्रेन उस स्टेशन से बंद हो जाती है तो उस लड़की का भी स्कूल जाना बंद हो जाता है, क्योंकि वहाँ से स्कूल जाने का कोई और साधन नहीं था। ये बात जब रेलवे विभाग को पता चली तो उन्होंने बिना देर किए फिर से उस स्टेशन से ट्रेन चलाने का फैसला किया। केवल इस लड़की को लेने के लिए ही इस स्टेशन पर रोज ट्रेन आती है और तो और इस ट्रेन का टाइम भी उस बच्चे के स्कूल के टाइम टेबल के हिसाब से बना हुआ है। जिस दिन उस लड़की की छुट्टी होती है उस दिन उस स्टेशन पर ट्रेन भी नहीं आती। दोस्तों, अगर भारत में भी शिक्षा को इतना महत्व दिया जाए तो वो वक्त दूर नहीं होगा जब भारत भी विकसित देशों की सूची में शामिल होगा।